नमस्कार दोस्तों, मैं रीना कुमारी आप सभी का ब्लाइंड टेक राज यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की बेल ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, ब्लाइंड टेक राज यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त राजकन सिंह। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही यूनिक होने वाली है। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत ही एक्सेसिबल ऐप के बारे में बताने वाला हूं। आप यहां से रिंगटोन और जो साउंड नोटिफिकेशन साउंड होती है वो आप डाउनलोड कर सकते हो। जो मैसेज की साउंड होती है आप वो डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों मुझे इसकी बहुत ही बात ये अच्छी लगी कि आप ये विदाउट नेटवर्क इसको यूज़ कर सकते हो। नेटवर्क के बिना आप इसको यूज़ कर सकते हो। नेटवर्क ऑफ करके आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों, मेरे से इंतज़ार नहीं हो रहा तो मैं वीडियो शुरू करने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की बेल ऑल पर सेट कर लीजिएगा ताकि जो हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ दोस्तों, आप हमारा व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम चैनल विज़िट कीजिए। जब हम किसी भी ऐप पर वीडियो बनाते हैं तो वो ऐप आपको हमारे व्हाट्सएप चैनल पर और टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दिया जाता है। तो दोस्तों, आप हमारा content_music ये भी चैनल टेलीग्राम का है, इसको भी ज्वाइन कीजिए। तो हम किसी भी ऐप पर जब वीडियो बनाते हैं वो ऐप आपको हमारे ब्लाइंड टेक राज जो टेलीग्राम का चैनल है उस पर मिल जाएगा। और जो हम कॉपीराइट म्यूज़िक डालते हैं वो आपको content_music पर मिलेगा। ये भी चैनल टेलीग्राम का है। तो इसका लिंक मैंने चैनल के अबाउट सेक्शन में दे रखा है। ये दोनों चैनलों का लिंक, टेलीग्राम चैनल का दोनों का और एक व्हाट्सएप चैनल का। तो सॉरी दोस्तों, मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है। तो दोस्तों, आप हमारा व्हाट्सएप समूह ज्वाइन करिएगा। मैंने चैनल के अबाउट सेक्शन में फॉर्म का लिंक दे रखा है, तो आप फॉर्म को फिल कीजिए। आप मेल हो तो आपको मेल के समूह में ऐड कर दिया जाएगा। आप फीमेल हो तो आपको फीमेल के समूह में ऐड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, पढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, मैं आपको ऐप दिखा देता हूँ। यह दोस्तों फनी SMS ट्यून्स एंड साउंड। तो इसका लिंक हमारे व्हाट्सएप चैनल पर और टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, ब्लाइंड टेक राज पर। तो मैं इसके स्पेलिंग आपको बता देता हूँ। FUN November. N Y. तो दोस्तों आप देख सकते Words. हो। Funny. Characters. तो दोस्तों यहाँ पर डबल N है। F Fox. U. U N. November. डबल N Y. Y Space. स्पेस फनी S. M. S. Space. SMS T. O. N. E. TONE S. S Space. A. N. D. Space. AND S. O. U. N. D. Delta. D. N. U. O. तो Oscar. दोस्तों आप देख Words. सकते हो। Character. S. Space. मैं आपको दिखा देता हूँ। Space. S. O. SOUN D. S. DS। तो इतने ही हैं दोस्तों, Sathi. Funny SMS tones and sounds. फनी SMS ट्यून्स एंड साउंड। तो दोस्तों मैं ये ऐप को ओपन करता हूँ।
Funny SMS tones and sounds. Please try again later. Funny 73 ringtones. More apps AD. तो दोस्तों ये वैसा ही बोलता है। Ringtone 73%. तो दोस्तों ये इसकी वॉल्यूम है। Percent space. तो 73%. आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। तो ये आपके 73%. 67% slider. मीडिया वॉल्यूम के हिसाब से एडजस्ट होती है। 66 ringtones. More apps AD. Ringtones. तो दोस्तों ये यहाँ पर आपको रिंगटोन का फीचर मिल जाएगा। अपने यहाँ पर टैप नहीं करना है, पहले से इस पर टैप होता है। More apps AD. Check message now. 3006. तो दोस्तों ये आपको रिंगटोन शो हो जाएगी। चेक मैसेज नाउ। तो दोस्तों ये रिंगटोन का नेम है। Detected. Icon play button. तो दोस्तों आप यहाँ से इसको प्ले कर सकते हो। तो मैं प्ले करके आपको आगे मैं आपको पहले तो दिखा देता हूँ। Funny sound. 3013. ये है फनी साउंड। Detected. Icon play button. ये भी आप प्ले कर सकते हो। People laughing. 3010. पीपल लफिंग। तो ये शायद रिंगटोन है। तो जब आप इसके लेफ्ट टू राइट स्वाइप करोगे Detected. Icon play button. तो ये आपको इसका प्ले का बटन मिल जाएगा। तो मैं प्ले करता हूँ दोस्तों। People laughing. 3010. My ring list play button. People तो laughing. दोस्तों ये 3010. हम ज़्यादा नहीं प्ले कर सकते कॉपीराइट इशू के कारण। My ring list play button. Sun is calling. 3008. तो ये भी आपको सुना देता हूँ। Detected. Your son is attempting to reach you on your cellular device. Your son is attempting to reach you on your cellular Sun is device. calling. 3008. Detected. Your son is Icon attempting play to. button. People laughing. 3010. My ring. तो दोस्तों ये मैं आपको सुना My ring list play. मैंने Sun is आपको सुना calling. दिया है। 30 detected. Icon play. Angry message. 3006. तो एंग्री मैसेज तो मैं आपको ये भी सुना देता हूँ Detected. क्या है। My ring list play button. Angry message. Detected. तो चला था दोस्तों ये बहुत है। My ring list play button. Crazy chicken. 3015. वाह दोस्तों। Detected. Icon play button. तो इसको प्ले करता हूँ दोस्तों मैं। Crazy chicken. 3015. My ring list play button. Crazy chicken. Detected. तो बहुत फनी है दोस्तों ये My ring list play button. Funny chicken. 3009. फनी चिकन। तो मैं इसको प्ले करता हूँ। Detected. Icon play. Funny chicken. 3009. Funny message. Detected. Funny message. My ring list play button. Funny message. 3020. My ring list play. तो- Funny SMS. 3009. फनी एसएमएस। तो मैं आपको दोस्तों ये भी दिखा देता हूँ फिलहाल। Detected. Funny SMS. 3009. My ring list play button. Funny SMS. My ring list play button. Got text message. 3001. तो दोस्तों ये क्या है मैं ये प्ले करता हूँ। Detected. Oi, you just got a text message. Oi, you just got a text message. Oi. Got funny SMS tones and 3001. सॉरी दोस्तों Back. मैंने इस Funny पर टैप it is कर me. दिया। 30. My ring list play button. I love you. तो आई लव यू देख लेते हैं दोस्तों ये क्या है। Detected. I love you. 3004. I love you. My ring list play button. I love you. Oh. 3004. बहुत फनी है दोस्तों ये बहुत अच्छा ऐप है। मैं आपके लिए ढूंढ कर लाया हूँ। तो आगे मैं आपको My ring list play और दिखा button. देता हूँ। New message. 30. Detected. Icon play button. न्यू मैसेज ये भी देख लेते हैं क्या है। Hi, it's your phone speaking. You have a new message. वाह दोस्तों My ring list play button. New message. 30. My ring list play. Papa telephone. 3017. पापा टेलीफोन। तो मैं आपको Words. Papa. Telephone. 30. तो दोस्तों ये पापा टेलीफोन। 17. तो दोस्तों ये 30 सेकंड ये शायद 30 सेकंड का है। Detected. Please answer me. 3015. प्लीज आंसर मी। तो मैं Detected. आपको ये दिखा Papa telephone. 3017. Telephone में पापा telephone. My ring list play. Telephone. Papa telephone. 3017. तो दोस्तों
आपने ये शॉर्ट कहीं यूट्यूब पर सुनी होगी। तो दोस्तों छोटा सा यूट्यूब पर बच्चा है, तो वो भी ब्लॉग बनाता है शायद फनी, तो उसकी जैसी वॉइस इसकी लग रही है थोड़ी सी। Myring list play button. कहीं ना कहीं आपने ये सुना होगा। Please answer me. Third detected. Icon play button. तो प्लीज आंसर मी, ये मैं सुना देता हूँ आपको ये क्या है। Why won't you answer me? Hello? This is your cell phone. What do you think you're just not going to answer me? You keep me in your... Please answer me. 3015. तो दोस्तों आप इसको रिंगटोन पर भी सेट कर सकते हो। Myring list play button. SMS 3001. SMS तो मैं Detected. ये भी SMS. SMS. तो Myring list play. Stupid SMS. Detected. Myring list. Stupid SMS. Detect. Please answer me. Detect. Papa telephone. Detect new message. 30. I love you. 30. Detect me. 30. Detect. I love you. Detected. Icon play button. सेट करके दिखा देता हूँ दोस्तों, Detected. ये कर लेते हैं। Hi, it's your phone speaking. You have a message. New message. Myring list play. New message. 3009. तो दोस्तों जो इसका नेम है न्यू मैसेज, तो मैं इस पर डबल टैप करता हूँ। New message. 3009. New message. न्यू मैसेज 30. Myring info setting. But Myring info play button. Myring info setting button. माय इन्फो सेटिंग्स, तो मैं इस पर डबल टैप करता हूँ। Detected. Icon play तो आप button. यहाँ से आगे प्ले कर सकते हो। Detected. Icon clock button. तो दोस्तों ये वैसे ही है कुछ। Detected. Set as 3 full ringtone. Set as 3 full stop. सेट 3 फुल स्टॉप Ringtone. रिंगटोन, आप यहाँ से इसको रिंगटोन पर लगा सकते हो, Notification. नोटिफिकेशन पर लगा सकते हो, Alarm. अलार्म पर सेट कर सकते हो, Contact. Alarm. Contact. कॉन्टैक्ट पर सेट कर सकते हो। Are more apps AD. Contact. तो दोस्तों आप यहाँ से किसी भी एक कॉन्टैक्ट पर इसको सेट कर सकते हो। आप जिसके भी कॉन्टैक्ट पर ये सेट करना चाहो वो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हो। Alarm. Notification. तो दोस्तों मैं इसको Ringtone. Notification. नोटिफिकेशन पर सेट करके दिखाता हूँ। Change system settings. Change system. Search apps. More option. तो In दोस्तों ये progress. हमें Loading. Nav change search. More emergency sharing. App test of ETIL. iComfort sheet. Packet function. Files by Google. Find my mobile. 21.20. Find my mobile. 21.20 MB. Enabled. ऑन करता हूँ दोस्तों मैं इसको। Funny SM. Galaxies. Funny S. Funny SMS tones and sounds. 38.97 MB. On. Switch. तो बैक करता हूँ। New messages. Alarm. Notification. Ringtone. New messages set as your default ringtone. Funny SMS tones and sounds. Set as 3 full stop. Ringtone. Alarm. Notification. Ringtone. New messages set as your default notification. Funny SMS tones and sounds. तो हो गया है दोस्तों ये। तो Home. Detected. Home. Home. दोस्तों मेरे पास और कोई मोबाइल नहीं है, तो मैं Channel dashboard. YouTube Studio. सेटिंग में जाकर आपको दिखा देता हूँ। Notification. Quick. यहाँ पर More लिखा होगा open settings. कि ये होता है No. या नहीं, या Settings. फेक है, क्या है। Connections. Connect mode sounds and vibrate. Sounds. साउंड एंड वाइब्रेशन में Sounds जाता हूँ। and sound search. Sound vibrate. Mute. Vibrate. Ringtone notification sound. SIM 1. New message. SIM 2. Galaxy/space. Notification. SIM 1. New message. SIM 2. SIM 1. New message. तो इसमें देख लेते हैं इसको क्या है। Notification 100%. Samsung brands. Spaceline. Samsung brands 100. Notify 100. Silent. Samsung brand. Spaceline. Galaxy. 8-bit out. Alien. Alpha. Aurora. Beep once. Cassia. Chaos. Contact. Cosmic Ring. Crescent. Glitter. Luna. Meteor. Milky. Nebula. Orion. Prism. Pulse. Red Dwarf. Signal. Sticky. Red Dwarf. Signal. Telegraph. Transmit. Voyager. Telegraph. Voyage. Com header. Bells. Conclusion. Crystal. Evening. Guitar. Harp. Hop. Lucid. Masterpiece. New World. Fun header. Banjo. Comic. Concert. Funny whistle. Harmonic. Owl. Recorder. Robot. Recorder. Robot. Squeeze. Toy bell. Retro header. 80s top. Clavinet. Clue. Coin. Disco top. Game.
Hit. All cam. Retro synth. Synth brat. Navigate up. Notifications. Navigate. Notifications. Navigate up. But. Sim 2. Galaxy / Sim 1. New message. तो दोस्तों यहाँ पर Navigate up. But. नहीं हो रहा। Ringtone. Sim 1. New message. Sim 2. Ringtone. Sim 1. Sim 2. Retro / 80s. Sim 1. New message. तो हो गया है दोस्तों ये। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर कुछ और रिंगटोन सेट की थी, तो वो तो यहाँ से हट गई है। तो मैं आपको 5 मिनट में दिखा देता हूँ। ये हो गया होगा। Page folder. Google Play Store. सॉरी दोस्तों। Play Store. Back. Keyboard hidden. Home. Recents. But. Use voice command. Ticked. Always cancel. Place. Navigate. Back. अरे बैक नहीं होता दोस्तों ये। Fold. Sam. Google. Gmail. Drive. File. Voice check. Files. Apps. Show. App. Document. Audio. Yesterday. Show file actions. New message. Files by. Hi, it's your phone speaking. You have a message. तो हो गया दोस्तों ये हमारे फाइल में जो डाउनलोड हो गया है। तो दोस्तों आप भी इसको ट्राई कीजिए। तो आपको ये अलाउ करने के लिए बोलेगा, तो आप इसको अलाउ कर दीजिएगा। इसका लिंक हमारे चैनल के मतलब हमारे टेलीग्राम चैनल पर और हमारे व्हाट्सएप चैनल पर ब्लाइंड टेक राज पर ये इसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने ये वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने के लिए ज़रूर मिला होगा। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की बेल ऑल पर सेट कर लीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।